हेलो मिस्टर राकेश। मैंने आज आपके लिए बड़े प्यार से एक शायरी स्टेटस बना कर लाया हूँ। राकेश जी, मैं उम्मीद करता हूँ शायरी आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। आप वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। कि आईना देखोगे तो याद आएगी हमारी, साथ गुजारी व मुलाकात याद आएगी हमारी। राकेश जी, गौर कीजिएगा कि आईना देखोगे तो याद आएगी हमारी, साथ गुजारी मुलाकात याद आएगी हमारी। पल भर के लिए वक्त ठहर जाएगा, कि पल भर के लिए वक्त ठहर जाएगा, जब आपको कोई बात याद आएगी हमारी।